তো ইউ হ্যাভ অলরেডি লার্ন অ্যাবাউট ফরেস্ট, হ্যাঁ, ফরেস্ট অ্যানিমালস, ফরেস্ট প্ল্যান্ট, নাও ইউ হ্যাভ টু নো অ্যাবাউট ফরেস্ট ফায়ার অ্যান্ড ড্যামেজ অফ দ্য এনভায়রনমেন্ট। এ ফরেস্ট ফায়ার ইজ অ্যান আনকন্ট্রোলড ফায়ার অকারিং নাও অ্যান্ড অফেন ইন ফরেস্ট এরিয়াস। ফরেস্ট এরিয়া মে জব ফায়ার হতা হ্যায় জিসকা কুছ কন্ট্রোল নেই হ্যায়, জব ফায়ার হতা হ্যায় তো পুরা ফরেস্ট জল জাতা হ্যায়। দিস ফায়ার্স অফেন বিগিন আননোটিসড বাই ম্যান, আর ম্যান কা নোটিসেবল ভি নেই হ্যায় ইয়ে। ডিফারেন্ট ফ্যাক্টর রেসপন্সিবল, ক্যা ক্যা হ্যায় জেসে ভলকানিক ইরাপশন মে এনহ্যান্স দ্য চান্স অফ কন্ট্যাক্ট অফ ড্রাই টুইক্স অর ব্রাঞ্চেস উইথ এনি ইগনাইটেড অবজেক্ট। অর্থাৎ ভলকানিক ইরাপশন জব হতা হ্যায় জব লাভা ম্যাগমা জিসমে সে নিকালতা হ্যায় জব ফরেস্ট কে অন্দর বহুত সারা ড্রাই টুইক্স হ্যায়, হ্যাঁ মানে ছোটা ছোটা ডাল পালা ব্রাঞ্চ জো হ্যায় উসমে সে আগ লাগনে কা সম্ভাবনা জাদা হ্যায়। লাইটনিং স্ট্রাইক্স জব বিদ্যুৎ কা ঝলক দিখাই দেতা হ্যায় লাইটনিং। ফ্রিকশন অফ ব্যাম্বু সোয়িং ডিউ টু হাই উইন্ড, ব্যাম্বু জব সুইং কর রা হ্যায় হাওয়া মে তো উসমে জব ঘিস জাতা হ্যায় আর ঘিসনে কে বাদ ক্যা হতা হ্যায় আগ লাগ সকতা হ্যায়। স্পার্কস ক্রিয়েটেড বাই রোলিং স্টোন ইফ ইট কামস ইন কন্ট্যাক্ট উইথ হাইলি ইনফ্লামেবল লিভস স্ট্রিউ অন দ্য ফরেস্ট ফ্লোর, যে পাত্তার হ্যায় স্টোন হ্যায় ও ঘিসনে কে বাদ ভি আগ জ্বাল সকতা হ্যায়। তো ডিফারেন্ট হিউম্যান অ্যাক্টিভিটিস স্মোকিং অর কুকিং এটসেট্রা ইনসাইড দ্য ফরেস্ট এরিয়া, ফরেস্ট এরিয়া মে জব পিকনিক কে টাইম পর জব খানা বানাতা হ্যায় বা স্মোকিং ধোঁয়া জ্বালাতা হ্যায় কুছ কাম কে লিয়ে তো উসমে আগ লাগনে কা চান্স জাদা হ্যায়। কিন্তু ফরেস্ট কে অন্দর তো সব ড্রাই লিভস হ্যায় ড্রাই টুইক্স হ্যায় জিসমে সে থোড়া সা ভি আগ জায়গা তো পুরা জঙ্গল ক্যা হো জায়গা, পুরা জঙ্গল মে আগ লাগ যায়, পুরা জঙ্গল জল জায়গা। ফরেস্ট ফায়ার অ্যাট ড্যামেজ অফ দ্য এনভায়রনমেন্ট, তো ইট ইজ নট পসিবল ফর ম্যান টু সাস্টেন উইদাউট ফরেস্ট, তো ফরেস্ট ছাড়া লাইফ ক্যা হ্যায় অসম্ভব হ্যায়, ফরেস্ট মেই সব কুছ মিলতা হ্যায়। তো ক্যা কে জেসে ফরেস্ট সে হাম সবকো প্ল্যান্ট মিলতা হ্যায়, হ্যাঁ ভেজিটেবল মিলতা হ্যায় অর ক্যা মিলতা হ্যায় জেসে উড মিলতা হ্যায়, ভেজিটেবল তো জাদা নেই মিলতা হ্যায় লেকিন উড জো মিলতা হ্যায় উসমে সে ফার্নিচার বানায়া জাতা হ্যায় আগ জ্বালা কে নিয়ে কাম আতা হ্যায়। তো ইফ ফায়ার ড্যামেজ ফরেস্ট কনসেন্ট্রেশন অফ কার্বন ডাইঅক্সাইড ইন দ্য এয়ার ইনক্রিজেস, তো প্ল্যান্ট সে হাম সবকো ক্যা মিলতা হ্যায় অক্সিজেন মিলতা হ্যায় আর প্ল্যান্ট ক্যা লেতা হ্যায় কার্বন ডাইঅক্সাইড লে লেতা হ্যায় জো হাম সব ব্রিদিং টাইম মে ছোড়তা হ্যায়। তো প্ল্যান্ট নেই রয়েগা তো হাম সবকো অক্সিজেন কাহাঁ সে মিলেগা, অক্সিজেন নেই মিলেগা আর ক্যা হোগা পুরা এয়ার মে কার্বন ডাইঅক্সাইড জাদা হো যায়গা, তাহলে এয়ার পলিউশন হো যায়গা। কনসিকুয়েন্টলি টেম্পারেচার অফ দ্য এনভায়রনমেন্ট ইনক্রিজেস আর টেম্পারেচার ক্যা হোগা জাদা হো যায়গা। দ্য সয়েল অফ এ ফরেস্ট অ্যান্ড দ্য লিভস অফ দ্য ট্রিজ ইন ইট অ্যাবজর্ব আপ টু 50% অফ রেন, ফরেস্ট মে সে ক্যা হ্যায় 50% রেন মে হেল্প করতা হ্যায়। ওয়াটার ক্যানট বি রিটেন এনি মোর বাই দ্য সয়েল, তো তো ফরেস্ট কে দ্বারা ক্যা হ্যায় দ্য সয়েল অফ এ ফরেস্ট অ্যান্ড দ্য লিভস অফ দ্য ট্রিজ অ্যাবজর্ব 50% রেন কো অ্যাবজর্ব করতা হ্যায় ফরেস্ট মে জো সয়েল হ্যায় আর প্ল্যান্ট হ্যায়, তো ওয়াটার ক্যানট বি রিটেন এনি মোর বাই দ্য সয়েল অ্যান্ড লিভস আফটার এ প্রোলং ফায়ার, ফায়ার পুরা আগ জ্বালনে কে বাদ ফরেস্ট কাজ জো সয়েল হ্যায় ও ভি নষ্ট হো জাতা হ্যায় সয়েল ইরোশন হো জাতা হ্যায় ক্যুঁকি প্ল্যান্ট প্ল্যান্ট ক্যা হোগা আপরুটেড হোগা জ্বালনে কে বাদ তো উসকে সাথ সয়েল ভি চলা আয়েগা আর ও সয়েল কা ইরোশন হো জায়েগা। দ্য চান্স অফ ফ্লাড ইনক্রিজেস অ্যাজ এ কনসিকোয়েন্স অফ দ্য ফায়ার,
और क्या हो जाएगा, सॉइल का वाटर डिटेंशन कैपेसिटी जो कम हो जाएगा तो वाटर नहीं रख सकता है तो फ्लड बाढ़ आ जाएगा। ड्यू टू बर्निंग ऑफ लार्ज ट्रीज इरोशन ऑफ सॉइल इंक्रीजेस फ्रॉम द इंटेंसिटी ऑफ रेन। तो बड़ा बड़ा पेड़ जलने के वजह से क्या होगा, सॉइल इरोशन हो जाएगा। वाटर बॉडीज आर पॉल्यूटेड फ्रॉम द टॉन्स ऑफ एस और ये जो एस आके वाटर बॉडी में मिलेगा, रिवर में, ओशन में, पॉन्ड में, तो सब क्या हो जाएगा, वाटर पॉल्यूशन भी हो जाएगा। सम एनिमल्स आर किल इमीडिएटली फॉरेस्ट फायर सेट इन, फॉरेस्ट में जो एनिमल आए वो भी मर जाएगा। आधा लूज या शेल्टर, और जो जंगल में रहता है उसका शेल्टर क्या होगा, नष्ट हो जाएगा, और वो जहाँ पे लोग रहता है वहाँ पे चला आएगा, और वहाँ पे आने के बाद लोग तो डर के मारे उसको मार देगा, तो उसका लाइफ भी खत्म हो जाएगा। ताले डिफॉरेस्टेशन एंड डैमेज ऑफ एनवायरनमेंट, ए गुड प्रोपोर्शन ऑफ ट्रीज आर आइदर फेल डाउन और एलिमिनेटेड डे बाय डे ड्यू टू मीट द डिफरेंट नीड्स ऑफ ह्यूमन डिमांड। ह्यूमन डिमांड के लिए बड़ा बड़ा पेड़ क्या होता है, काटा जाता है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन को वुड चाहिए फर्नीचर बनाने के लिए, जलाने के लिए, हाँ, कंस्ट्रक्शन के लिए, तो इसीलिए फॉरेस्ट क्या होता है, फॉरेस्ट में से प्लान करने के बाद फॉरेस्ट कम होते जा रहा है। तो फॉरेस्ट जब कम होगा, सॉइल पार्टिकल्स क्लांग बाई रूट्स ऑफ ट्रीज गेट सेपरेटेड, तो रूट क्या करता है, सॉइल के साथ प्लांट को पकड़ के रखता है, तो प्लांट ही गिर जाएगा तो सॉइल भी उसके साथ चला आएगा, तो सॉइल क्या हो जाएगा, लूज हो जाएगा, और वो सॉइल हवा के द्वारा व पानी के द्वारा धो के चला जाएगा, तो सॉइल इरोशन हो जाएगा। एज ए रिजल्ट नो प्लांट कैन ग्रो इन सच प्लेसेस, और वहाँ पे जब सॉइल नष्ट हो जाएगा वहाँ से दोबारा प्लांट होने का चांस बहुत कम है। सॉइल कैनॉट रिटेन वाटर इफ फॉरेस्ट आर व्हिप्ड आउट इन ए पार्टिकुलर रीजन, एज ए रिजल्ट द लेयर ऑफ वाटर अंडर सॉइल स्टार्ट डिक्रीजिंग। तो सॉइल के नीचे जो वाटर है उसका अमाउंट भी कम हो जाएगा, क्योंकि जो सॉइल में इरोशन होगा वो सॉइल अगेन उसका वाटर रिटेंशन कैपेसिटी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो फॉरेस्ट आर क्लीन डे बाय डे, द प्लांट्स कैपेबल ऑफ एब्जॉर्बिंग एमिटेड कार्बन डाइऑक्साइड स्टार्ट डिक्लाइनिंग इन नंबर, एनवायरनमेंट बिकम्स वार्मर इफ मोर कार्बन डाइऑक्साइड एंटर द एटमोसफेयर। तो फॉरेस्ट नहीं रहेगा तो एयर में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि फॉरेस्ट में जो प्लांट है वो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड ले लेता है, ऑक्सीजन सप्लाई करता है, तो प्लांट ही नहीं रहेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगा मतलब एयर पॉल्यूशन ज़्यादा हो जाएगा। और जो वाटर साइकिल जैसे वाटर से क्लाउड बनता है, क्लाउड से रेन बनता है, फिर रेन होके नीचे आता है, तो ये सब क्या होगा, डिसरप्टेड इन एक्सेस हीट। ठीक से नहीं होगा, रेनफॉल बिकम लेजर, वाटर साइकिल नहीं होगा तो रेनफॉल भी कम हो जाएगा, एज ए रिजल्ट द पॉसिबिलिटी ऑफ ड्राउट इंक्रीजेस, ड्राउट सूखा ज़्यादा हो जाएगा। तो डिफरेंट एनिमल्स इनहैबिट इन पार्टिकुलर टाइप ऑफ प्लांट और फॉरेस्ट, इफ सच टाइप ऑफ फॉरेस्ट इज डिस्ट्रॉयड दैट पार्टिकुलर स्पीसीज मे फेस द फेट ऑफ एक्सटिंक्शन। जैसे कुछ कुछ पार्टिकुलर फॉरेस्ट में कुछ कुछ पार्टिकुलर एनिमल रहता है, सुंदरबन में जैसे कौन सा रहता है, रॉयल बंगाल टाइगर, और वहाँ पे जो पानी है वहाँ पे क्रोकोडाइल रहता है,
ऐसे अलग अलग जगह में अलग अलग एनिमल रहता है, तो उस फॉरेस्ट नष्ट हो जाएगा तो क्या होगा, उस एनिमल भी मर जाएगा। तो बायोडायवर्सिटी क्या होगा, ठीक से मेंटेन नहीं होगा। हाउ फॉरेस्ट कैन बी कंजर्व, कैसे फॉरेस्ट को कंजर्व करोगे, प्रिवेंटिंग फेलिंग ऑफ ट्रीज इन फॉरेस्ट एरियाज। हाँ, फॉरेस्ट एरिया में पेड़ काटना रोकना चाहिए, पेड़ नहीं काटना चाहिए। प्लांटिंग सैपलिंग्स एंड क्रिएटिंग न्यू फॉरेस्ट एरियाज, सैपलिंग मतलब छोटा छोटा प्लान लगाना चाहिए और न्यू फॉरेस्ट फॉर्म करना चाहिए। रिड्यूसिंग द चांस ऑफ फॉरेस्ट फायर एंड कंट्रोल ग्रेजिंग, फॉरेस्ट फायर को कम करना चाहिए, अर्थात जंगल में आग नहीं लगाना चाहिए, जंगल में पिकनिक नहीं करना चाहिए। थोड़ा सा भी आग से जंगल क्या होता है, जंगल में आग लग जाता है। तो जंगल में फॉरेस्ट फायर को कंट्रोल करने के लिए जंगल में आग नहीं जलाना चाहिए। कटिंग ओनली ट्रीज आफ्टर रीचिंग प्रॉपर एज एंड प्लांटिंग ट्रीज ऑफ सेम स्पीसीज। हैं, पेड़ बड़ा होने के बाद इसको काटना चाहिए, काटने के बाद न्यू प्लांट लगाना चाहिए, तब क्या होगा, उसका बैलेंस मेंटेन होगा। टेकिंग एडिक्वेट मेजर टू चेक द स्प्रेड ऑफ डिजीज ऑफ एनी ट्री इन द फॉरेस्ट, कोई भी पेड़ को कोई भी बीमार होगा तो उसको चेक करना चाहिए और उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। प्लांट का भी तो बीमार हो सकता है, डिजीज हो सकता है, तो उसको चेक करने के बाद उसको ट्रीटमेंट करना चाहिए। द टू मेन फॉरेस्ट ऑफ वेस्ट बंगाल, क्या नॉर्थ बंगाल एंड मैनग्रूव फॉरेस्ट ऑफ सुंदरबन, सुंदरबन में जो फॉरेस्ट है ये मैनग्रूव फॉरेस्ट, और है डुअर्स एंड तेराय जो जलपाईगुड़ी में है नॉर्थ बंगाल में। अच्छा, नेक्स्ट होते मैनग्रूव फॉरेस्ट एंड प्रेजेंट क्राइसिस, मैनग्रूव फॉरेस्ट द प्लांट्स कम्युनिटी विथ रेस्पिरेटरी रूट्स फाउंड इन द साउदर्न टाइडल एरियाज ऑफ वेस्ट बेंगल फॉर्म ए टाइप ऑफ फॉरेस्ट पॉपुलरली नोन एज मैनग्रूव फॉरेस्ट। मैनग्रूव फॉरेस्ट कहाँ पे है, सुंदरबन में, सुंदरबन 24 परगना में है, कोलकाता से थोड़ा जाना पड़ेगा, लॉन्च में जाना पड़ता है सुंदरबन, 24 परगना में है। तो सुंदरबन में मैनग्रूव फॉरेस्ट है जहाँ पे जो प्लांट है वहाँ पे रेस्पिरेटरी रूट, अर्थात रूट को सॉयल के नीचे से ठीक से ऑक्सीजन नहीं मिलता है, क्योंकि वहाँ पे जो सॉयल है वहाँ पे सॉल्ट है ज़्यादा, तो इसीलिए रूट सॉयल के ऊपर चला आता है, सॉयल के नीचे से रूट ऊपर चला आता है, इसको क्या बोलता है, रेस्पिरेटरी रूट। द प्लांट्स अडॉप्ट डिफरेंट वेज टू सस्टेन इन दिस टाइप ऑफ फॉरेस्ट, और इस एरिया में जो सॉयल में ज़्यादा सॉल्ट है तो यहाँ पे रहने के लिए प्लांट में गुड एडाप्टेशन दिखाई देता है। द लोअर पार्ट्स ऑफ प्लांट लाइक सुंदरी पासुर कैवरा एंड गौरान बिकम सबमर्ज ट्वाइस अंडर वाटर ड्यूरिंग द टाइम ऑफ हाई टाइड, जब ज़्यादा ढेव होता है पानी में तो पानी के नीचे चला जाता है। इट बिकम्स इम्पॉसिबल टू कैरी आउट ब्रीदिंग एज सुन एज द मिनिट पोर्स आर कवर्ड विद मड। हाँ, तो इसके लिए क्या है, ब्रीदिंग इम्पॉसिबल है। As soon as the minute pores are covered with mud, so for this purpose the plant send out several branches from the main root resembling the shape of a radish. Radish के तरह ऐसा shape कुछ root soil के नीचे से ऊपर चला आता है, जिसे कहता है respiratory root.